بسم الله الرحمن الرحيم. يكرندي بدا شما خدمت تعزرا او ساري شما را ما 1.3 کلیر کنا انتو دا ٹھیک ہیں تقریبا انشاءاللہ کلیر بوتا شما گوما اگا سوال بیتن ضرور ما کمنٹ سن چاہ رہے ہیں شما رہ چاہ رہے ہیں شما سوال آنی مروچی 1.4 ما سٹارٹ کنا گائیں یعنی کہ چپٹر 1 ٹھیک ہے چپٹر 1 کلاس 10 تھے اولی چپٹر ہے لاسٹ ایکسرسائز ہم کھنا گا ٹھیک ہے اولی چپٹر ہے لاسٹ ایکسرسائز مرچی اور بعض وشیں بعض ایزی ہیں چونکہ تیو گے ایکسرسائز آنی سوال یعنی کہ چپٹر ہے چپٹر 1 ہے یا یہ دیگہ چپٹر آنی کجان بھی چپٹر ہے آ چپٹر آنی سوال یعنی کہ چپٹر ہے تھا ایکسرسائز آنی سوال یکی گن دومی گن میں ریلیٹیو ہیں ٹھیک ہے لیٹ سپوز میں ون کو ٹھیک ہے 1.1 ایکسرسائز اولی میں کو پتہ دومی کے ایکسرسائز ات کا تو دومی ایکسرسائز چھو نا تو ون ہے گما ریلیٹیو ہے سیم ہی ات کا سیم ہی ایکسرسائز ون او ٹو ہے گما ریلیٹیو ہے گڑا نو تھی نو چارو میں چارو میں ایکسرسائز میں کرا ون ٹو تھری ہے گما ریلیٹیو ہے بالکل گپے مطلب وشن کے یعنی کہ گوستگی ایکسرسائز ضرور شرریں اڑے پریکٹس بکنے شرریں اڑے شما پریکٹس کنے کے گوما گڑا شما ستر لیڈ کت کنے ستر شما زانت کت کنے ستر شما سمجھت کت کنے ٹھیک ہے ضرور یعنی کہ پوچھتے تیو گئیں ایکسرسائز ریوائز بکنے شرریں اڑیا ٹھیک ہے یعنی پریکٹس آ کلیئرلی کمپلیٹلی آن ٹھیک ہے بکنے تو ای گڑا ایکسرسائز آنی واسطہ آسان بھی تھے اور چنائی ایزی تر ہیں ہم سک باز وشتے رہیں تو اللہ گوشہ گائیں کہ سولو ٹھیک ہے یعنی کہ یہ ایکویژن ہے سولو بیکن تو ایکویژن ہے سولو کرنے کے ساری پتہ میں کرن دی گوشہ گاؤں کہ ایکس ہے ویلیو میں فائنڈ کریں گے ٹھیک ہے تو ایکس ہے ویلیو فائنڈ کرنے کے واسطہ میں چون کرنا معاشانہ سمپلیفائی کرنا سولو کرنا کجان جاگے کجان فارمولا اپلائی بیتے ہیں چھ وڑیا کے بھی ٹھیک ہے خیر نو فرسٹ ون فرسٹ ون میں چاہ رہا ہوں کہ یک سائڈ ہے یعنی کہ لیفٹ ہینڈ سائڈ ریڈیکل فارم میں تھا اور رائٹ ہینڈ سائڈ میں کہہ رہا ود آؤٹ ریڈیکل ہیں ٹھیک ہے چاہیے ود آؤٹ ریڈیکل ہیں تو آسانی طریقہ چاہیے آسانی طریقے سے کہ ہمارا ریڈیکل ختم کریں گے ریڈیکل ہمارا اریز کریں گے ریڈیکل ہمارا ایک مطلب دور کریں گے تو اسی واسطہ میں چوں کریں تو آسانی گپ میں ریڈیکل ختم کرنے کے واسطہ ماں اسکوائر زور ہیں ٹھیک ہے اسکوائر کجاں بوتھ سائڈ چیا چی یک سائڈ یا ایک اسکوائر یا ریڈیکل یا چینجز وغیرہ بوت نہ کہاں بوت اما شرط کہاں کہ دو ہی سائڈ ہیں یعنی کہ ایکول ہے بوتھ سائڈ لیفٹ ہینڈ سائڈ اور رائٹ ہینڈ سائڈ ہے چینجز آ رہے گی ٹھیک ہے تو دو ہی سائڈ ہے چینجز کا رہے نو چینج بھی تھے تو اے ریڈیکل یہ ختم کرنے کے واسطے ہمارا چونکہ نہیں ہمارا اسکوائر بوتھ سائڈ زور گئے ہیں ٹھیک ہے نو یعنی کہ گپے مطلب یہ کہ اسی اسکوائر اسکوائر ختم کرنے کے واسطہ اسکوائر اسی طرح لگ گئی یعنی کہ اسی ریڈیکل ختم کرنے کے واسطہ اسکوائر زوراں تو اسی ریڈیکل ختم بھی لیکن اسی طرح ایک اسکوائر کہتے ہیں بلاؤ بدی جور بھی ٹھیک ہے یعنی کہ ایک کار شہر بھی یک کے لازمن عرب بھی تھے یہ تو وسطن ٹھیک ہے تو چوں کرا فرسٹ ون آپشن کے ٹیکنگ اسکوائر بوتھ سائڈ ٹھیک ہے ٹیکنگ اسکوائر آن بوتھ سائڈ ٹھیک ہے تو دو سائڈ ہے یعنی کہ ہمارا چیز ہو رہے گی ٹیکنگ اسکوائر آن بوتھ سائڈ ٹھیک ہے اسکوائر ہمارا اونلی زور گئی تو ادھر تھری ایکس پلس فور ریڈیکل تو اسکوائر زورا ٹھیک پدا اکول پدا ایکس پلس ون تو اسکوائر یہ وہ اسکوائر چون کہیں ریڈیکل کن ختم تو ادا چی بچی ادا تھری ایکس پلس فور اور ادا چی بھی یہ واجہ کھا رہے سر ابزا اسکوائر بلا بدی جوڑ بو ٹھیک ہے لیکن اسی ہوں علاج میں ایک راستے آسانی ایک بار اسی علاج میں کریں ٹھیک ہے تو اسی علاج چی ہیں اسی علاج سنگھ کے سمپلی میں ایک رہی فارمولا ادا مائی فارمولا چون کنا اپلائی کنا اے پلس بی فرسٹ ٹرم ٹھیک ہے یہ فارمولا اپلائی کرنا بالکل آسانی گما ایزیلی میں گما سولو بھی ٹھیک ہے تو تھری ایکس پلس فور
और फर्स्ट टर्म थे कि 2x है और सेकेंड टर्म 1 है, ठीक है। फर्स्ट टर्म में स्क्वायर पदा प्लस पदा 2 पदा फर्स्ट टर्म, सेकेंड टर्म, सेकेंड टर्म में स्क्वायर, ठीक है। बिल्कुल आसानी घुमाए चुशे मसला ही नहीं। तो 3x प्लस 4 और इधर 4x स्क्वायर और इधर ची कहते हैं इधर 4x और इधर 1 कहते हैं, ठीक है। तो यानी कि ये चीज़ में कि रात, ठीक है। तो इस तरह अगर मैं ये सब बेलिख के, ठीक है, 4x स्क्वायर प्लस 4x प्लस 1 इक्वल 3x प्लस 4, यानी कि अगर इस तरह मैं ये सब बेलिख के तो मन ख्याल में गुनागार न बेचे घुमा, ठीक है। यानी कि यदा ये चीज़ घुसेगा कि ये टर्म टोटल इसी इक्वल आए, तो मैं ये चीज़ें गोश्त करने के गुड़े ये इसी इक्वल आए, यानी कि ये चीज़ें वास्ता इस मैं ये सब लिख के परेशान भी हो गए गप्पी नहीं कि स्टूडेंट चुने के परेशान भी बन के इधर ऐसा नई साइड आओ और आ सवा ई टर्म आना आ साइड अबो, चूँकि मनी जिंदा रहा याद नहीं कि माँ अगर इब्तदाई तौर वो आने गा मसला इब्तदाई मैं तो आने गा तो वहदे के टीचर है ये सबक हो, यानी कि ई अमी बिल्कुल अमी सवाल मुताबिक है बर कुजाम के सवाल है अमी ये सबा, तो इशर के ई साइड लिख के इशर आ साइड लिख के मनी जहने था सवाल जानी चाहिए मनी जहने था कि ई इक्वल आ साइड शिफ्ट बुतना परचेस आ चेंज ना वो, ठीक है। मनी जहने था इस चीज़ के बाद ये नेगेटिव 4x स्क्वायर बुते हैं, नेगेटिव 4x बुते, नेगेटिव 1 बुते हैं और ये नेगेटिव 3x बुते, नेगेटिव 4x बुते, मनी जहने था ये सवाल, लेकिन चुशी मसला ही नहीं, ठीक है। इसी एच मसला ही नहीं, तो ऐसा नहीं सैडल एक कुछ कने ऐसा ना सैडल एक कुछ कने चिया इधर शिफ्टिंग भी होगा नहीं, ठीक है। चूने कि मैं ऐसा शिफ्ट कुता पर जिम्मेदार ऐसा अगर शिफ्ट हम भी कने, ठीक है। नेगेटिव कहते हैं नेगेटिव ये पता हलासते हैं नेगेटिव पता मैं ख़त्म खुद कने, ठीक है। खैर अच्छा नू अचों कने नू इशारा मैं इधर लिख के, ठीक है। तो 4x स्क्वायर, ठीक है, प्लस 4x प्लस 1 इक्वल 3x प्लस 4, ठीक है। नो ऐसा मैं चौंकना है ऐसा इक्वल है इसे रखने, ठीक है। तो 4x स्क्वायर प्लस 4x ऐसा इक्वल है इसे शिफ्ट करें यदा पॉजिटिव है यदा ठीक है नेगेटिव तो प्लस 1 और ई 4 पॉजिटिव है इसे रखें नेगेटिव, ठीक है, तो इक्वल 0। नो ई दो चीवन सॉल्व बम मजीद चिया चीखे लीनियर फॉर्म में था ना ई क्वाड्रेटिक फॉर्म में था, तो ऐसा ची कहते हैं ओनली एक्स चीखे 4x है था 3x आउट करने तो ओनली एक्स बच्ची और नेगेटिव 4 है था 1 आउट करने तो नेगेटिव 3 बच्ची 0, ठीक है। और नो मैं कह रहा ची वो नो क्वाड्रेटिक फार्मूला पदा मारा अप्लाई करने के, ठीक है। क्वाड्रेटिक फार्मूला यानी कि सारी एक्सरसाइज हमारा कुथा सारी रोचा सॉल्व कुथा शुमें दिमाग वस्ता मर्ची पदा यानी कि इधर ठीक है मारा। तो ए में कह रहा 4 है इक्वल है, बी में कह रहा 1 है इक्वल है, सी नेगेटिव 3 है इक्वल है। तो फार्मूला छे फार्मूला छे कि एक्स, ठीक है, तो फार्मूले मुताबिक है कि अर जाएगा ए बी सी लिख के तक उधम वैल्यूज जरूर पुट करने, ठीक है। तो माइनस बी ए वैल्यू 1 है तो नेगेटिव 1 प्लस माइनस 1 ए पावर 2 पोर वती जाएगा और ए पोर सी नेगेटिव 3, ठीक है, और एदा 2 और 4, सही। यानी कि ए जागे ए बी ए जागे बी ए वैल्यू सी ए जागे सी ए वैल्यू में पुट कूदा है, ठीक है। तो इधर मजीद अगर मैं दीमा बिलिखें या काट बिकने से ना अशर मैं इधर लिखें, ठीक है। अच्छा नो अचों कने इधर यानी कि इधर 1 ए पावर 2 है, 1 ए पावर 2 भी मसला ही नहीं, तो 1 एज इट इज है नेगेटिव 1 प्लस माइनस तो 1 ए पावर 2 1 इक्वल है और पोर गुम पोरे गुमा 16 कहते हैं, ठीक है, माइनस 16 पदा माइनस 3 और पोर गुम 2 गुमा 8 कहते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट में कर रहा तो आगे 16 को 3 मल्टीप्लाई भी करना तो ठीक है थे 48 ठीक है। या ए माइनस को माइनस ही घुमा प्लस 48 और 8 तो एक्स इज इक्वल टू -1 ठीक है। एक्स इक्वल आए -1 प्लस माइनस और 49 ठीक है। एट 49 रेडिकल चाहिए इक्वल आए, 49 रेडिकल इक्वल आए 7 है ठीक है। याद भी के 49 इक्वल आए 7 है तो इसरा मैं इधर आगे बिलिक के मसले ही नहीं ठीक है। यानी कि एक्स इक्वल आए -1 प्लस माइनस और रेडिकल ख़त्म करने दा 49 रेडिकल इक्वल आए 7 ठीक है। एट चूंकि मैं करा अलग अलग ही समय लिख के एक्स -1 -7 आवर 8 और एक्स -1 +7 आवर 8 तो एक्स इज इक्वल टू -8 आवर 8 खत्म। एक्स इज इक्वल टू -1 ठीक है। और इधर एक्स इज इक्वल टू 6 आवर 8 रिड्यूस बनते हैं तो एक्स आवर 3 आवर एक्स इज इक्वल टू 3 आवर 4 कहते हैं। तो एक से वैल्यू यानी कि एक्स में कर चीबू एक से दो वैल्यू फाइंड बू सॉल्यूशन सेट में करा या कि -1 और दो में 3/4 फिर आके ठीक है। तो सिंपली इसे के में कराई सॉल्यूशन सेट पूछता एक से वैल्यू में फाइंड को या कि -1 या कि 3/4 आत के बारे में इसी हम चाह रहे हो बिल्कुल ये आसान है सभी में कश्य तेगा। अच्छा एक वैल्यू दाता एक वैल्यू दाता इसी मतलब ची इसी मतलब इसी के मारे रीचेक हम करने गए ठीक है। रीचेक करने गए यानी कि एक से के दो वैल्यू दो इन ची कुजाम ठीक है ट्रू है कुजाम फाल्स है कुजाम यानी कि एक से एग्जैक्ट वाकई है वैल्यू में कुछ वैल्यू नहीं ठीक है। तो इसी में कने अप्लाई ठीक है। तो चेक के दा 3/4 दाता यानी कि इसी मतलब इसी के 3/4 में करा एक से एग्जैक्ट वैल्यू भी ठीक है। कुजा क्वेश्चन नंबर 1 इस तरह अप्लाई करना ठीक है। क्वेश्चन नंबर 1 इस तरह ये दो इन चीज में यकी अप्लाई करना कुजाम के बिल्कुल इक्वल है तो बजा मां सेटिस्फाई हुआ सेटिस्फाई करना गए ठीक है। लेट सपोज इस खैर मैं आंसर इतना चाह रहे कि 3/4 है तो 3/4 हमारा डायरेक्टली इस क्वेश्चन ची ठीक है। चेक करने के वास्ते गुड हमारा चेक करना सर चेक करना चाह रहे कि वाकई हमेशा ही है ये नहीं ठीक है। लेट सपोज चेक ठीक है। तो चेक करना एक्स से वैल्यू में 3/4 पुट करना ठीक है। 3/4 एक्स हर जगह के एक्स लिख के था एक्स से जगह में चाहिए ना 3/4 जूर है ठीक है। यानी कि एदा एक्स है एदा 3/4 जूर और एदा एक्स है 3/4 जूर ठीक है। 3 पदा 3/4 एक्स से जाएगा प्लस 4 रेडिकल ठीक है। और एदा 2 पदा 3/4 प्लस 1 ठीक। नो इशन के रेडिकल चे नॉमिनेटर मल्टीप्लाई बीते ये सब आप पदा पौर कहते हैं ठीक है। और एदा इसी को ख़त्म भी तो ठीक कहते हैं 3/2 + 1 ठीक है। एदा एलसीएम जूर की हमारा रेडिकल था यानी कि एदा 1 हंसते हैं तो एलसीएम जूरा 9 और एदा 16/4 ठीक है रेडिकल। और एदा ठीक कहते हैं एदा एलसीएम जूर की एदा ये सब कहते हैं ठीक है। डायरेक्टली मैं कहना गाँव ने नॉमिनेटर डिनोमिनेटर सेम करने गए यानी कि डिनोमिनेटर हम सेम करने एलसीएम जूर है माना एक के ठीक है। और 9 8 करने शानी को मत तो ठीक कहते हैं 9 8 करने तो 25 कहते हैं 25/4 और एदा 5/2 तो यानी कि 25 तो ऐसा मत कुछ आए सर चलो इधर मैं लिखता ताकि ठीक है।
यानी कि 25 रेडिकल और 4 रेडिकल इक्वलाइन 5/2। तो 5 रेडिकल इक्वलाइन चाहिए 5 है और 4 रेडिकल 2 है, तो 5/2 यानी कि आंसर में कर रहा बिल्कुल एक से वैल्यू चाहिए 3/4। ठीक है, 3/4 अगर एक से जगह पुट करने बिल्कुल दो इक्वल कहाँ, तो इसी मतलब इसे के मैं कर रहा बिल्कुल ई आंसर के मावर तक ये सही है। ठीक है, मज़ीद सुमे दीमा इंशाल्लाह नेक्स्ट दी गई एक सवाल ही रवान दीमा। ठीक है।